पत्नी, हेलो, कहाँ हो? पति, याद है पिछली दीपावली पर हम एक ज्वेलरी की दुकान में गए थे जहां तुम्हें एक हार पसंद भी आ गया था। पत्नी, हाँ, याद आया। पति, और उस समय मेरे पास पैसे नहीं थे। पत्नी, खुशी से, हाँ हाँ याद है। पति, और फिर मैंने कहा था कि यह हार एक दिन मैं तुम्हें लेके दूंगा। पत्नी, और ज्यादा खुशी से, हाँ हाँ हाँ, बहुत अच्छी तरह से याद है। पति, तो बस उसी की बगल वाली दुकान में बाल कटवा रहा हूं, थोड़ा लेट आऊंगा।